स्पीकर वाले ना दिमाग खराब कर दिया था ब्लॉग बनाने के चक्कर में। ठीक है, इसका आवाज़ हमें ज़्यादा उसका आवाज़ आएगा, इससे अच्छा है आज हम लोग आ गया, पहले माइक लेंगे उसके बाद ब्लॉगिंग करेंगे। माइक रखते हैं क्या भैया? हेलो, माइक रखते हैं कौन सा माइक? ब्लॉगिंग सब करने के लिए इसको बगल वाला कौन सा? नया हुआ भैया वो रखते हैं क्या भैया? दिखाइएगा। नहीं तो क्या बोल रहा है भाई? हाय गाइस, देखिए माइक मिल गया, तो माइक का टेस्टिंग कर रहे हैं अभी। पता नहीं आएगा कि ऑडियो नहीं, चेक कर लेते हैं पहले, देखते हैं। हो गया, आने दीजिए, गोदाम में है ये माल अभी है। अच्छा पावर बैकअप कितना? माल है कहाँ? गाइस फाइनली हम लोग ने माइक ले लिया है। अब जा रहे हैं हम लोग घूमने के लिए। आप लोग इसका टेस्टिंग भी हो जाएगा। टेस्टिंग भी होगा। दोस्त नया नया माइक है, तो पन्नियों ने उखाड़े, अभी उखाड़ देते हैं पन्नी। दोस्त दिल पे पत्थर रख के पन्नी उखाड़ रहा है। दोस्त मत उठाओ दोस्त। यस, उखड़ गया बस, थोड़ा सा आप दोस्त चलो कहीं जो करने चलेगा। उखड़ गया। गाइस माइक देखते हैं आप लोग। माइक देखो चमक रहा है दोस्त। पहले 10 रुपया का आ रहा है, समझा?